नमस्कार दोस्तों। आज हम बनाने जा रहे हैं जिसको भी बलगम वाली खांसी है उसके लिए हम आज दवा बना रहे हैं। आप 4-5 काली मिर्च लें और उन्हें हल्का हल्का फोड़ लें और फिर उसे तवे पे ले लें और फिर उसको हम हल्का सा गैस ऑन करेंगे और फिर इसको गैस पे चढ़ाएंगे। धीरे धीरे आंच में हमें काली मिर्च को सेक, ये देखो काली मिर्च है, इसको सेक लेना है। हल्का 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 सेक लेना है। और ये हमारी सिक के तैयार हो रही है दवा। ज़्यादा ना सेकें, बस थोड़ी धीमी धीमी आंच में ही इसको सेकें। और ये हमारा नुस्खा तैयार हो गया है। दोस्तों, ये आप दिन में 2 बार करें और फिर आप इसको कोई छोटी कटोरी में इसको निकाल लें। जैसे इसे मान लो कि ये हमने इसको निकाल लिया और ये हमारी दवा तैयार हो गई है। अब हम इसको मुंह में रखना है इसको, और आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है। ध्यान रखें, इसे दिन में 2 बार करें और मुंह में इसको धीरे धीरे चूसें। इसका रस जैसे गले में आपके उतरेगा तो आपको आराम महसूस होने लगेगा और आपका बलगम वलगम जो भी है खांसी वो सही हो जाएगा। थैंक यू। ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।